हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में लेकर आया हूँ कि एक नया प्रोडक्ट अमेज़न ऑनलाइन शॉपिंग से मैं ये परचेस किया हूँ और आज इसका अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। इसमें है एयरबड्स जो बोल्ट कंपनी का है। तो आपको इसका फीचर्स दिखाने जा रहा हूँ। ये अमेज़न से ऐसा ही पैक कर आए हैं और यहाँ पर कुछ इंफॉर्मेशन भी लिखा चुका है कि प्लीज़ डू नॉट एक्सेप्ट टेम्पलेट्स। तो इसमें क्या कहा है कि ये टेम्पलेट्स फटा हुआ नहीं चाहिए। तो जैसे कि आप जा रहे हैं अनबॉक्सिंग करने, नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन भी दबा दो लेटेस्ट वीडियोज़ के लिए। यहाँ पर ये इसका पैकेट काट दिया हूँ और इसे साइड रख देता हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अमेज़न वाले ये बिल यहाँ पर चिपकाए हुए हैं, तो इसको साइड में रख देते हैं। तो ये पैकेट अभी अमेज़न वाले ऐसे कर पैक कर ये एयरबड्स दिया गया है। यहाँ आपको देखने को मिल जाते हैं कि यहाँ पर से आप इसे हटा सकते हैं। यहाँ पर कुछ इसका एड्स लिखा हुआ है, तो इसे काट लेते हैं। इसे काट लिया है। यहाँ पर इसका पैकिंग आप देख सकते हो कि किस मॉडर्नाइज किया है इसका पैकिंग। और ये इस बिल में इसका इनवॉइस भी बिल है, जो बिल में कुछ नहीं दिख रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कहाँ से ऑर्डर किए हैं और इसका प्राइस भी आप देख सकते हैं 1499 का प्राइस है। और ये हमने डील ऑफर में खरीदे थे और इसका अभी रेट तो थोड़ा बढ़ चुका है अभी अमेज़न पर। जैसे हम देख सकते हैं, आप इसका लुक्स कुछ अच्छा दिख रहा है इस बॉक्स का। तो इस बॉक्स को हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं कि कनेक्ट हो चुका है मेरा एयरबड्स का बोल्ट कंपनी का एयरबड्स। तो आप यहाँ पर जाकर हम कुछ म्यूजिक सुनते हैं और इसका आवाज़ साउंड टेस्टिंग करते हैं कि कैसा है इसका बेस। तो इसका साउंड भी बहुत अच्छा है। यहाँ पर आपको माइक के नीचे ले जाकर सुना देता हूँ। इसका साउंड भी अच्छा है और इसका एक ये खासियत है कि ये जो साउंड बज रहा है तो ये कान से बाहर नहीं आ रहा है, कि जैसे कि कोई एयरबड्स होता है कि इसमें से साउंड बाहर आउट हो जाता है। और इसमें इतना फीचर्स है कि इसमें साउंड बाहर नहीं जा रहा है। और इसका सेंसर के देख लेते हैं कि इसका सेंसर में क्या है। तो इसका सेंसर यहाँ पर से कॉल एक्सेप्ट कर सकते हैं या गूगल सीरी का बुला सकते हैं यहाँ पर से। और इसमें इसमें सेंसर यहाँ पर दिया गया है कि यहाँ पर आप टैप करके कॉल भी एक्सेप्ट कर सकते हैं और डबल टैप से आप कॉल को रिजेक्ट भी कर सकते हैं। और यहाँ से आप डबल होल्ड करने प्रेस करने पर आप गूगल हो तो गूगल आपको मोबाइल में ऑन हो जाएगा, या सीरी होगा तो सीरी ऑन हो जाएगा। तो इसका मुझे बहुत अच्छा लगा ये एयरबड्स। मगर इसमें एक प्रॉब्लम था कि इसका अनबॉक्सिंग उतना अच्छा नहीं था और ये जो इनवॉइस बिल है ये बिल भी अच्छा तरीका से पैकिंग के साथ नहीं आया है। तो आशा करता हूँ कि दूसरे बार के प्रोडक्ट में अच्छा पैकिंग हो सकता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका लुक्स भी आप देख सकते हैं कितना अच्छा है। इसका एयरबड्स का बोल्ट कंपनी का एयरबड्स है, कितना अच्छा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं तो इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं चार्जिंग पोर्ट ये सी टाइप
तो आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद पड़ा तो वीडियो को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन भी दबा दीजिए लेटेस्ट वीडियो